अभी हमारे साथ जो अरवल के जाने माने स्टार के रूप में जाने जाते हैं सोनू देहाती अकेला। और इन्होंने जो है एक से एक बढ़कर अरवल में जो है गाना गाया है, तो इनसे ही हम जानेंगे। और ज्यादा कुछ नहीं जानेंगे, इनके बारे में दर्शक जो है काफी जानती है, तो इनसे हम चाहेंगे जो बिना अश्लीलता के गाना अगर आप गाए हैं तो हमारे चैनल में आप गाइए। देखिए हम गा के सुना दे रहे हैं। अच्छा, कौन कौन सा गाना गाया है? अभी जो मेरा रिलीजिंग गाना हुआ है 2 दिन पहले, सबसे पहले तो गाना गा कर सुना दूंगा आपको। क्या भाई सबके कि करे न गुलामी के हुओ के गरल किला हवे, कि करे न गुलामी के हुओ के धसल किला हवे, कि छतिये में छो गोली मारे अरवल जिला हवे, कि छतिये में छो गोली मारे अरवल जिला हवे। गोली और मोड़ी चोली ये सब के अलावा आप लोग गाना नहीं गाते हैं? गाना है नहीं, बहुत सारा है। तो अच्छा, और क्या है? कि आगे चले जाइतो भीतरे जे उठाइतो कोई आवाज, कि आगे चले जाइतो भीतरे जे उठाइतो कोई आवाज, छोड़ी गे हमहू रंगबाज अरवल जिला वो हाहू रंगबाज, छोड़ी गे हमहू रंगबाज। और गाना बताइए। दर्शक आपको काफी जो है दुलार प्यार दिए थे। कि अपन दिल के बात बताओ काहे खाही छौड़ी भाव, अगे हमारा जैसन यार नहीं मिलतो दिल के समझाओ, अरवल जिला में ही मशहूर गे छौड़ी, नहीं कर चेहरा पगुड़ गे छौड़ी। अरवल में 8 लाख 7 लाख लोग रहते हैं, तो आप मानते हैं कि आपको 5 लाख लोग जरूर जानते होंगे? 5 लाख कैसे जानते हैं? अच्छा, पूरा अरवल जानता है। तो इसलिए ये गाना गाए थे आप? तो और क्या आप ये सबसे ज्यादा एक गाना आपका जो है आया था जो मार्केट में काफी जो है बजा था, कोई देखुन वाला आप गाना गाए थे, क्या था? कि जल ढारे चले गे छौड़ी अरवल के शिव मंदिरवा गे छौड़ी अरवल के शिव मंदिरवा गे छौड़ी, दर्शन करे चले गे छौड़ी देवकुंड के शिव मंदिरवा गे छौड़ी देवकुंड के। इसी से एडिटिंग करते हैं, यहीं से सब कुछ हो जाता है, यहीं से गाना जो है जाता है। हाँ, गाना यही ये बादशाह डिजिटल रिकॉर्डिंग स्टूडियो अरवल है। और यहाँ जो है एक से एक उभरते हुए सितारा यहाँ आते हैं और अपना जो है यहाँ जलवा भी खेलते हैं, लोगों के अंदर जो है प्यार दुलार जो है जगाते हैं। और इनको जो है भरपूर प्यार दुलार भी इनको मिलता है। और इन्होंने जो है ऐसा अरवल के लिए गाना भी गाया है, कई ऐसे गाना गाए हैं जिनसे इन्हें जो है भरपूर जो है प्यार दुलार भी मिला है। तो और क्या गाना था? काफी अरवल जो है एक नक्सल प्रभावित क्षेत्र रहा करता था। पहले जो है ये सब अरवल में नहीं होता था, लेकिन धीरे धीरे डिजिटल जमाने में अब लोग जो है ये करने लगे हैं ताकि अरवल को कुछ जो है अलग पहचान मिल सके। पहले जो है अरवल का जो है पहचान बिल्कुल अलग था, और आप लोग तो कट्टा वट्टा से इसका जो है पहचान कराते हैं। कहीं ना कहीं ये गलत है, इस टाइप का गाना नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर आपका कहना यही होता है कि हमारे जो भाई लोग हैं, जो दर्शक हैं, जो यही चाहते हैं, तो यही चाहबे करते हैं, तो यही सुनना चाहते हैं, सुनने इंटरटेनमेंट के लिए हम गाते हैं बस। ठीक है, एंटरटेनमेंट के लिए ये सब जरूरी है आजकल की जो डिजिटल दुनिया है। लेकिन कहीं ना कहीं युवाओं में, बच्चों में इसका जो है प्रभाव पड़ता है। आप ही लोग के गाना से जो है रील बनाते हैं, कट्टा रखने का शौक पालते हैं, सिगरेट पीते हैं, अपने घर परिवार से जो है पढ़ाई में जो है उनका मन नहीं लगता, और उनका जो है घर परिवार जो है पढ़ाने का प्रयास करते हैं। लेकिन इस टाइप से आप भी कभी कोशिश किए हैं कि इस टाइप से गाना नहीं गाएंगे, बढ़िया गाना गाएंगे? बढ़िया गाना भी गाते हैं। क्या गाना गाते हैं? बढ़िया गाना? बढ़िया गाना है नहीं क्या कि रंगदारी वाला तो गाना थी, अभी तो सुना है। बढ़िया गाना भी गाया हूँ। भक्ति गाना गाए हैं ना भाई? गाइए ना, भक्ति गाना गाए हैं तो। आपका एक दुर्गा पूजा में गाना काफी जो है वायरल हुआ था, काफी हर पंडाल में जो है लगा था आपका गाना। कि पूजा करे चले गे छौड़ी अरवल के दुर्गा पना डालवा गे छौड़ी अरवल के दुर्गा पना डालवा गे छौड़ी, नारियल फोरे चले गे छौड़ी देवकुंड के दुर्गा पना डलवा गे। एक गाना गाए थे आप जिससे आप गुहार लगाए थे नीतीश चाचा से, मोदी जी से, लालू जी से, ये कौन सा गाना था जो आप गुहार लगाए थे कि अरवल का लोग का जो है डिमांड है? क्या डिमांड है अरवल के लोग का? कौन सा गाना था ये?
तो गाना था, थोड़ा थोड़ा हमें उस गाना का जो है लय याद है कि आपने जो है गाने के माध्यम से जो है डिमांड किया था कि अरवल से इसको जो है हटा दीजिए। क्या था अरवल में जिसको हटाना था? इसको गाना का बोल था क्या? कि लालू चाचा कर दो कामावा, अरवल से हटावा रंडी खानावा। ये तो जो आप गाना गाए थे इससे काफी रिस्पांस भी आपको हाँ मिला था, काफी बढ़िया जो है प्यार दुलार भी मिला था। लेकिन कहीं ना कहीं ये है अरवल से ये हटाने की जो मांग है ना, ये सिर्फ आप ही का नहीं है, अरवल का जनता का मांग है। और प्रशासन चाहती भी है कि यहाँ से जो है जो अवैध तरीके से सेक्स रैकेट का धंधा चलाया जाता है, कहीं ना कहीं इसे हटना चाहिए। लेकिन ये गाना आप कब गाए थे? गाए थे 2022 में। 22 में गाए थे। उसके बाद फिर एक आप नया गाना गा दिए। जब एक गाना आप गा दिए थे फिर दोबारा गाने की क्या जरूरत पड़ी? पड़ गया था थोड़ा, देखे तो माहौल देखे, उसके बाद ये जो है गाने की जरूरत पड़ गई ताकि लोग जो है जागरूक हो जाएं। तो हर लोग को आप जागरूक कर इस टाइप के गाना गा के। हाँ। क्या गाए थे? कि अरवल के जनता के एक गो गोहारावा, अरवल के जनता के एक गो गोहारावा, अब तो हटा द नीतीश चाचा रंडी पाड़ावा, अब तो हटा द मोदी चाचा रंडी मोदी जी दोनों से आप गुहार लगाए थे। 2022 में आप लालू यादव से गुहार लगाए, क्या परिणाम हुआ? तो गाना है एंटरटेनमेंट। परिणाम क्या मिला था इसका? इस गाने का परिणाम तो आपको मिला होगा ना, प्यार दुलार तो लोग दिए होंगे, दर्शक को मिले होंगे, दुश्मन भी लोग आपका बने होंगे। हाँ बने थे ओती हम, बट हम उतना ओती है तो मैं नया था तो अच्छा नहीं हमको उतना। तो अभी क्या हुआ था इस गाना, ये गाना जब गाए मोदी जी से अपील किए, उसके बाद क्या हुआ आपके साथ? वो मेरे साथ हुआ था कि फोटो भी लगाकर हमारे अपन जनकपुर धाम में। हाँ। अच्छा, कोई था जो कि दुश्मन लोग था जो बहुत सारा जो मार्केट में जो विवाद फैलाना चाहता था, विवाद फैलाना चाहता था, जो कि जो बदनाम करना चाहता था। पूरा रेड लाइट एरिया में फोटो डाला गया था और मेरे व्हाट्सएप पर आया था। क्या था? फोटो था कि इनके वजह से जो है फोटो हमको नहीं दिखाई है कि इनके वजह से जो है यहाँ पे छापेमारी हुई है। हाँ। अच्छा, तो मेरे वजह से नहीं हो रहा है, पहले भी मेरे गाना से तो कोई दिक्कत नहीं हुआ, पहले भी तो रेड मराता था ना। नहीं तो ये भाई सेक्स रैकेट चलेगा तो रेड मराएगा ही, आपके गाने ना गाने से तो फर्क नहीं पड़ेगा। हमको गाने कहीं ना कहीं अरवल के लोग जागरूक तो जरूर हुए थे, ताकि एक ऐसा हमने भी देखा था, हमें भी लगा था कि एक ऐसा लड़का है अरवल में जो प्रशासन के साथ साथ ये चाहता है कि अरवल से इसे जो है हटा दिया जाए। अच्छा एक चीज बताइए, अरवल से अगर हटा दीजिएगा तो आप गाने के लिए किसको लाइएगा, नचाइएगा किसको? जो आप शो करते हैं, प्रोग्राम करते हैं। तो गाने नचाने के लिए बात नहीं ना है, तो अच्छा। उधर भी देखिएगा तो हम हर कोई आदमी जाता है। गाने नाचने के अलावा वहाँ जो है गलत होता है, उससे आपकी ना। जो है परेशानी है, उससे आपका जो है दिक्कत है, उससे आपको जो है विरोध है। हाँ विरोध है ना। नाचने गाने वाले से कोई दिक्कत नहीं है। उन्हें तो और सपोर्ट करना चाहिए आपको, ताकि आपका जो है लोग सहयोग करते हैं। सही, उधर से भी हमको थोड़ा उधर से कोई अथी नहीं रहता है। मैं अच्छा एक चीज और बताइए, और कोई बढ़िया गाना आप गाए हैं जो गाइए, गुनगुनाइए कुछ बढ़िया गाना। तो क्या गुनगुनाइए कुछ? कौन सा? कितने लोग हैं यहाँ पे? सब लोग यहीं पे कुछ जो है कितने लोग हम लोग यहाँ पे यहीं से जो एडिटिंग वगैरह सब कर लेते हैं, गाना छोड़ते हैं सभी यहाँ से। हम लोग कितना गाना अब तक गा लिए होंगे? सैकड़ों गाना गाए हैं। 100 से भी ज्यादा गाना गा लिए हैं। खाली पर्सनल और अरवल जिला पे। लिख के कौन ऐसा गाना देता है जो अरवल में जो है बवाल हो जाता है? कट्टा है, लड़की है, छौड़ी है, ये सब कौन ऐसा गाना जो है लिख के देता है? पवन भैया का देन था, आशीर्वाद है। अच्छा, कहाँ से लोग सोचते हैं? पूछे नहीं कभी कहाँ से आप लोग ये सब सोच लेते हैं? और राइटर न जाने के कहाँ से सोचते हैं, कहाँ से खा लेते हैं। लिख के मिल जाता है, आप गा देते हैं? हम गा देते हैं, बस हमको गाना मिला गा दिए। तो कभी बड़ा मंच मिला? बड़ा मंच मिला। अच्छा, क्या कलू जी के साथ है, चंदन यादव जी के साथ मन शेयर किए, हम प्रकाश भैया के साथ है। अच्छा, कहाँ से आइडिया आता है ये सब? रंगदारी गाना वगैरह गाते हैं तो कहीं ना कहीं टुनटुन यादव से सीखते होंगे। हाँ सीखते हैं, कोई अगला आदमी वगैरह का गाना गाते होंगे तो रोशन रोहित सीखते होंगे, शुरुआत तो उन्हीं लोगों ने किया था। हाँ। अच्छा, कोई तो अगला आदमी से सीखता है। अच्छा, तो क्या टारगेट क्या है? गोल तो होगा कि भाई बड़ा मंच मिलता है तो कहीं ना कहीं खेसारी पवन वगैरह तक पहुंचे, या फिर उनसे मुलाकात हो, उनसे आशीर्वाद ले। कभी सोचे हैं? सोचे हैं। अच्छा, कभी मिल ही जाएंगे। अरवल के खास रहने वाले हैं? हाँ अरवल के खास रहने वाले हैं। तो अरवल के लोगों से क्या कहिएगा? अरवल के जनता से कहेंगे यही कि प्यार आशीर्वाद दीजिए, और एक से एक गाना अरवल जिला के हिट जाएगा। खाली आप लोग प्यार आशीर्वाद देते रहिए, कुछ दिन में आप लोग प्यार आशीर्वाद रहेगा ना तो अरवल जिला पूरा एकदम बवाल मचेगा। तो जनता प्यार आशीर्वाद देगा तो कहीं ना कहीं आप जो है अश्लीलता नहीं गाइएगा, तभी जनता जो है प्यार आशीर्वाद देगा।
अश्लीलता भी नहीं गाते हैं ना, बिना अश्लीलता अरवल में कितने सिंगर हैं, और भी सिंगर हैं जो आपसे, जो लोग सीखते होंगे, आपसे छोटे होंगे या फिर आपसे बड़े होंगे, जो चाहते होंगे कि हमारे इस टाइप का जो है हमें कभी नहीं सुनने मिल सकता है, हम उससे ज्यादा बड़ा हैं, या फिर आप चाहते हैं कि हम उससे ज्यादा जो है बड़े हैं। हमारा सिवा तो कोई बड़े नहीं खे भाई। अरवल में कोई नहीं है। अरवल में जो नया नया कलाकार उभर रहा है ना, हमारा सिवा कोई नहीं खे अभी। तो आप चाहते हैं कि सिर्फ ऑल इन ऑल अरवल में राज करें? ओनली फॉर सोनू बजेगा। बिल्डरवा का पापा के जानते हैं ना, ओम प्रकाश भैया सपोर्ट है, सपोर्टिंग है, सपोर्टिंग किए थे। तो आप कहते हैं कोई है ये नहीं है। वो सब बड़े कलाकार को छोड़ा के जो जो नया नया के मामले में कर रहे हैं, नया अगर 2026 में बजेगा ओनली फॉर सोनू है, आप याद रख लीजिएगा। 26 में खाली ओनली फॉर सोनू बजेगा। ओनली फॉर सोनू 100 गाना यहाँ पे रिकॉर्ड आपसे बढ़िया बढ़िया कलाकार हैं अरवल में, रील पे हम देखते हैं, वो कौन गाना गाते हैं। कौन है? हमको क्या पता है कौन है, हम मिलवे नहीं किए, हम तो चाह रहे हैं मिले उनसे। नहीं ना, कोई है जैसे नहीं। तुम गाते हो छठिया में ठोक देंगे 6 गोली, उसी वो सब गाता है कि अरवल जिला रंगदार है तो ठोक देंगे कट्टा कपार में। ऐसे ये सब गाना कहीं ना कहीं गलत है सोनू। कोई भले गाएगा ना, बट सोनू अलग पहचान दे के बैठा हुआ है। सोनू का पहचान अलग होगा, मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अरवल को बदनामी जो जिस गाने से मिलती है, उस गाना को गाना कहीं ना कहीं अरवल के लिए बदनामी है, और अरवल के लिए ये ठीक नहीं है, और तुम्हारे लिए भी ठीक नहीं है, और इतना और हर सिंगरों के लिए भी ठीक नहीं है जो अरवल में गाना चाहता है इस टाइप का गाना। और इतना हम कह रहे हैं कि 2026 में कोई सिंगर अरवल जिला के जो नया कलाकार हो रहा है वो कोई भी नहीं बजेगा। तो आशीर्वाद दे सकता है ना कि सीखो अभी सीखो नाम से यार। अच्छा सीखो ना अभी हमसे क्या ऐसे मतलब कि मतलब के चल जाता है स्टूडियो में चिल्लाते रखता है ऐसे नवाज के ना। जितना सुरीली आपका आवाज है, ये सोनू देहाती अकेला है जो अरवल के ही रहने वाले हैं, और जितना सुरीली इनका आवाज है, इन्होंने जो है कई गाना ऐसे गाए हैं, खास करके अरवल पर जो गाना गाए हैं। और यही एक छोटा सा कमरा 5x5 का ये कमरा है, जहां से जो है इन्होंने जो है अपना पहचान बनाया है, जिससे आज अरवल ही नहीं बल्कि पूरे बिहार झारखंड के लोग इन्हें जानते हैं। भोजपुरी और मगही के ये स्टार हैं, खास करके अरवल के तो स्टार हैं। कहीं भी अगर प्रोग्राम वगैरह होता है, कहीं भी कुछ होता है, तो कहीं ना कहीं इन्हें बुलाया जाता है, इन्हें जो है तहलील दी जाती है, इन्हें स्वागत किया जाता है, और ये जो है अपना जलवा वहां भी बिखेरते हैं। और हम अरवल के लोगों से भी चाहेंगे कि इन्हें जो है भरपूर प्यार आशीर्वाद दीजिए। एक छोटा सा बच्चा अगर अरवल के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है तो कहीं ना कहीं इन्हें जो है सपोर्ट करने की जरूरत है। और हमारे जो दर्शक है उनसे क्या कहना चाहेंगे आप? तो देखिए, हमको सपोर्ट भी करिए, और हर एक से एक गाना जाएगा हिट। और जितने भी इस चैनल के माध्यम से हमको देख रहे हैं तो तहे दिल से प्रणाम, और इसी भाई को, छोटा भाई को आशीर्वाद देते रहिए। चलिए तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। नमस्कार, प्रणाम। मैं विश्वनाथ प्रताप यादव, आप देख रहे हैं न्यूज बिहार नेशन। और हमारे चैनल के माध्यम से इस वीडियो को आप देखे हैं तो कहीं ना कहीं आपके जहन में कोई ना कोई सवाल होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ताकि हम इनसे अगली बार जब मिले तो ये पूछ सके कि आखिर आप इस टाइप के गाना क्यों गाते हैं, और गाते भी हैं तो क्या इन्हें प्यार दुलार अरवल के लोगों से मिलता है, नहीं मिलता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।